हाँ, अभी लंदन ओलंपिक के बाद मेरा ये सेकेंड कंपटीशन था। तो पहले साइप्रस में मैं ब्रोंज मेडल लेके आया था, इसके बाद भी एशियन चैम्पियनशिप में सिल्वर लेके आया। तो एक्सपीरियंस तो बहुत रहा, लेकिन मैं फाइनल में थोड़ा सा रह गया था। हाँ, मेडल तो जीता है, बहुत अच्छा लगा, लेकिन इसके कलर थोड़ा अलग होना चाहिए था, सिल्वर आ गया। मैं चाहता हूँ कि वो अगले टाइम में गोल्ड मेडल जीते। तो हम एक कंपटीशन खेलने के बाद थोड़ा रेस्ट बहुत ज़रूरी होता है। तो मैं अभी सोच रहा हूँ कि घर में माँ बाप से मिल के आएंगे, इसके बाद फिर ट्रेनिंग दोबारा स्टार्ट करेंगे। तो अभी आने वाला अभी वर्ल्ड चैम्पियनशिप है, तो इसलिए अभी से मैं तैयारी कर रहा हूँ। तो हमारा स्कोरिंग सिस्टम भी चेंज हो गया है। अभी कोचेस बताता है कि ऐसा करने में मेरा सिर्फ फ़ायदा है, कोचेस मेरा कमी बताता है, अच्छा चीज़ बताता है। तो हम अभी वर्ल्ड चैम्पियनशिप के लिए भी कोच के साथ हम अपना ट्रेनिंग करेंगे, जो अपना कमजोरी है, अपना जो फ़ायदा है, इसके हिसाब से ट्रेनिंग करेंगे। हाँ, ये मेडल है, बहुत मदद मिला हम लोग को। कुछ भी हम वैसे मेडिसिन हो या हम कहीं भी, मतलब बहुत हम लोग के लिए बहुत फ़ायदा है मेरा।